अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा, मेरे पास एक गाड़ी है फ़ा V2। तो उसमें पिछले कुछ दिनों से एक मसला आ रहा था कि जब भी बम्पी रोड के ऊपर या खड्डों में जब गाड़ी लगती थी, स्पेशली जब फुली लोडेड होती थी, तो उसमें से टक टक की आवाज़ें आती थी नीचे से, जैसे लोहे की कोई चीज़ जो है ना वो एक दूसरे के साथ लग रही हो या जैसे कुछ टूटा हो नीचे से। तो काफ़ी कोशिश की मैंने उसको आइडेंटिफाई करने की, मैकेनिक्स को भी दिखाया एक दो को, लेकिन वो इशू आइडेंटिफाई नहीं हुआ। पता नहीं चला इस तरह गाड़ी से कि मसला क्या आ रहा है। आवाज़ आती थी लेकिन पता नहीं चल रहा था कि ये कहाँ से आती है, कौन सा पार्ट फॉल्टी है। तो मैंने कोशिश काफ़ी की कि उस आवाज़ को भी मैं रिकॉर्ड करूं, लेकिन वो सही से क्लियरली रिकॉर्ड नहीं हुई। तो फिर मैं गाड़ी वर्कशॉप में ले गया मैकेनिक के पास, उधर गाड़ी खोल के सारी चेक की। तो उसमें पता चला कि जो चिमटे के बुश हैं, जो सस्पेंशन के पार्ट होता है, वो दोनों साइड के जो हैं वो टूटे हुए हैं फ्रंट के। तो वो मैंने रिप्लेस करवाए और साथ कंघी थोड़ी सी टाइट करवाई, वो हल्की सी लूज़ थी। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ वीडियो में कौन कौन से पार्ट्स चेक किए, कहाँ कहाँ से शक था कि आवाज़ आ सकती है, और उनमें से कौन से रिप्लेस हुए। अच्छा, इसमें सबसे पहला पार्ट जो है ना, ये स्टीयरिंग रॉड है, जो गाड़ी खोले बगैर अंदर से नज़र आ जाता है। दूसरा ये बैलेंसिंग रॉड के बुश, और फिर ये मेन स्टीयरिंग असेंबली जो भी उसकी है, उसके एंड्स वगैरह, ये सारी चीज़ें। तो ये हमने पहले स्टीयरिंग रॉड ओपन किया, उसको चेक किया, उसमें तो मसला नहीं था। उसके बाद फिर कंघी उतारी, कंघी उतार के इसको चेक किया, तो ये हल्की सी लूज़ थी, लेकिन इसमें वो आवाज़ आने वाला जो मसला था वो नज़र नहीं आया। तो ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद एक कंघी का एक साइड का ये देखें कि फटा हुआ था, तो उससे भी मैकेनिक कहता है कि हो सकता है इसके अंदर पानी चला गया और ये आवाज़ करती है। लेकिन लूज़ ऐसा कोई चीज़ नहीं थी जो इतना ज़्यादा साउंड पैदा करे जिस तरह की लोहे की तरह थोड़ा मार। ये करते करते फिर पता चला कि चिमटे के जो बुश हैं वो ख़राब हैं। कंघी जो है वो खरादिए के पास लेके गए, उसने ये देखें इसको इस तरीके से थोड़ा सा ना टाइट किया। ये एक उसका मेन कोई था बोल्ट, उसने वो लूज़ करके एल्की के साथ अंदर से टाइट करके फिर उसने उसको मूव करके देखा और हल्की फुल्की उसको ग्रीसिंग भी कर दी। तो कंघी का ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं निकला। खरादिए से भी मैंने कंफर्म किया, कहता है कि उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये ठीक है, ये आपकी अभी चलेगी। तो कंघी जो है वो जो एक माइनर सा ये आप लोगों के सामने है, उसने जो रिपेयर किया वो भी एहतियातन कि एक दफ़ा खुली हुई है तो अब इसको रिपेयर कर लेते हैं, क्योंकि काफ़ी वो लेंथी प्रोसेस है इसको खोलने का। तो वो उसने एहतियातन जो है वो थोड़ा बहुत उसको रिपेयर कर दिया। उसके बाद जो मेन काम था वो चिमटे के बुश थे, तो वो मुझे इजीली मार्केट से मिल गए। ये इधर लाहौर में भट्टा चौक के पास एक जापान ऑटोज़ के नाम से एक छोटी सी एक स्पेयर पार्ट की शॉप है। तो उससे मैंने पूछा था कि आपके पास फ़ा V2 के बाकी पार्ट्स भी अवेलेबल हैं कि नहीं। तो उसने बताया कि सस्पेंशन के पार्ट्स जो हैं वो आलमोस्ट अवेलेबल हैं, बाकी ब्रेक शू ब्रेक पैड्स वगैरह इस तरह की छोटी मोटी चीज़ें, तो जिस तरह हमारे पास डिमांड आती है हम उस तरह से पार्ट्स जो हैं वो अरेंज कर लेते हैं, पार्ट्स मिल जाते हैं इसके। तो कंघी को जो है वो ग्रीस वगैरह लगा के उसको प्रॉपर बूट्स जो हैं वो अच्छे तरीके से खरादिए ने इसके ऊपर टाइट कर दिए। उसके बाद नेक्स्ट जो काम किया वो इसके चिमटे के बुश जो थे वो चेंज किए, जो कि टूटे हुए थे। और जब वो रिप्लेस किए, निकाले, रिप्लेस किए और उसके बाद गाड़ी चलाई तो मुझे कंफर्म हो गया कि ये आवाज़ उन्हीं की थी और ये किसी चीज़ का कोई मसला नहीं था।
ये देखें, ये चिमटे के बुश हैं, ये खरादिया जो है उनको इस तरीके से निकाल रहे हैं। तो ये दोनों साइड के जो थे ना, ये टूटे हुए थे, तो ये निकाल के उसने नए इसके अंदर फिक्स कर दिए। अच्छा, सबसे पहले जो काम किया इसमें, वो स्टीयरिंग रॉड जो था, जो गाड़ी खोले बगैर वो अंदर से ही निकल आता है, वो मैकेनिक ने निकाल के देखा, उसमें किसी किस्म का कोई मसला नहीं था। वो मोस्टली उसके जो दोनों एंड्स हैं वहाँ पे वो मूवेबल होते हैं, तो वहाँ पे था उसको शक कि यहाँ से आवाज़ आ सकती है, लेकिन वो ठीक था। कंघी खोली, कंघी भी जो है वो एज सच कोई उसमें फॉल्ट नज़र नहीं आया। फिर ये चिमटा निकाला, इसके बुश चेक किए, तो वो जो है वो फॉल्टी थे। तो अब बुश रिप्लेस करवाए, उसके बाद जो है वो दोबारा कंघी फिट करवा के, तो मैं गाड़ी चला रहा हूँ अब ऑलमोस्ट कोई 2-3 वीक्स हो गए हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह किसी किस्म की कोई आवाज़ नहीं आती नीचे से। अगर आपको भी इस तरह का कोई प्रॉब्लम है तो आप ये 3-4 चीज़ें हैं चेक करवा लें। ये बूट्स वगैरह जो हैं, ये नॉर्मली गाड़ी अगर आपने खोली नहीं है तो पता नहीं चलता, इसके लिए इसको खोलना पड़ता है। मैंने पहले काफ़ी गाड़ी को जो है वो डॉकयार्ड पे लगा के और जैक्स पे लगा के अपने तौर पे भी, और 2-3 वर्कशॉप में भी बड़ी कोशिश की कि ये चीज़ें जो है ना ये आइडेंटिफाई हो जाएं, खोलनी ना पड़े। हो सकता है कोई माइनर सा पार्ट हो जाए। पहला चैप्टर मेरा ये था, मुझे लगा कि कोई चीज़ नीचे से टूट गई हुई है जो कि खड्डे के अंदर बाद में वो एक दूसरे के साथ लगती है, तो ऐसा कुछ नहीं था। देखें, वो पुराने बुश उसने निकाल लिए हैं और अब नया बुश जो है वो फिक्स करने लगा है। अब पता नहीं ये इसी तरफ फिक्स होते हैं या ये वाला खरादिया जो है वो उसको इस तरह से कर रहा है। उसने रख के वो पहले निकालने का तरीका भी आपने देखा है कि उसने मैनुअली निकाले हैं। अब वो बुश को अपनी जगह पे रख के उसके ऊपर जो है वो हैमर मार रहा है, तो इसी तरह वो उसको फिक्स कर रहा है। लेकिन ये है कि वो फिक्स ठीक हो गए हैं, वो प्रॉब्लम जो था वो ख़त्म हो गया। शायद इसकी कोई मशीन के थ्रू भी कोई प्रॉपर फिक्सेशन होती हो, तो मैंने यही तरीका देखा है जिस खरादिये से ये मैकेनिक ने काम करवाया, वो इसी तरह ही कर रहा था। ये देखें, ये सस्पेंशन के सारे पार्ट्स हैं। ये मेन फ्रेम है जिसके ऊपर कंघी है, जिसको स्टीयरिंग रैक कहते हैं, वो फिट होता है। ये बैलेंसिंग रॉड है, इसके बुश भी चेक किए, हो सकता है उसमें कोई प्रॉब्लम हो। फिर चिमटे वगैरह, तो उसमें सिर्फ चिमटे जो थे उसमें मसला नज़र आया, बाकी कोई चीज़ जो फॉल्टी नहीं थी। अब मैकेनिक जो है वो कंघी को जो भी उसका स्टैंड है उसके ऊपर फिट कर रहा है और उसके बाद ये गाड़ी में लगा देगा। ये चिमटे हैं जिनके हम बुश चेंज करवा के लाए हैं, तो अब इनको भी वो साफ़ कर रहा है, साफ़ करके दोबारा इसको अपनी जगह पे लगा देगा।
अगर आपकी गाड़ी में सस्पेंशन में कोई मामूली सा मसला है तो आप उसको इग्नोर करें, लेकिन अगर आपको लगता है कि कोई मेजर इशू है, जिस तरह गाड़ी नीचे खड्डे में लगी है तो कोई टक टक की आवाज़ें आई हैं या कोई मेजर कहीं से आवाज़ आती है, तो फिर आप उसको टाइमली रिपेयर करवा लें। नॉर्मली तो इसमें ये बुश ही होते हैं, ये जो बैलेंसिंग रॉड है इसके डी टाइप बुश होते हैं और चिमटे के बुश हैं। जो कंघी है उसके रैकेट्स हैं साइड वाले, और जो स्टीयरिंग रॉड है, नॉर्मली इन्हीं चीज़ों से आवाज़ें आती हैं। तो उनमें से कोई एक जो है वो फॉल्टी होता है, आप उसको टाइमली रिपेयर करवा लें। अच्छा, इसमें मेरी गाड़ी के जो पिछले शॉक्स है, अगले शॉक चेक किए उसने, शॉक एब्जॉर्बर्स तो वो ठीक थे। जो रेयर वाले थे उनमें एक जो है वो पैसेंजर साइड वाला जो लेफ़्ट साइड का वो लीक हुआ हुआ था। तो मैंने इससे पूछा मैकेनिक से, मैंने कहा कि इसका क्या करना है, ये रिपेयर हो सकता है कि नहीं। तो उसने कहा कि रिपेयर आप ना करवाएं, ये दोबारा फिर ख़राब हो जाएगा, आप नए का पता कर लें। वो नए का मैंने पता किया इधर लाहौर में शकील ऑटोज़ है टाउनशिप में, तो उधर से पता किया। उन्होंने कहा जी कि हमारे पास जो सिमिलर हैं जैपनीज़ पड़े हुए हैं। ये उन्होंने नहीं बताया कि वो किस गाड़ी के हैं जो फ़ा को लग जाएंगे, लेकिन उन्होंने कहा जी कि हमारे पास अवेलेबल हैं। और ये जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस दिन अगस्त 2024 में, तब वो 23,000 के थे और उसमें उनके कोई स्प्रिंग वगैरह कोई बाकी चीज़ें जो बूट्स होते हैं उसके साथ कुछ अवेलेबल नहीं था, नट बोल्ट, सिर्फ वो 23,000 के वो शॉक्स दे रहा था। तो मैंने वो रिप्लेस नहीं कराया क्योंकि मैं कहना कहता है कि बूट्स चाहिए हमें, बूट्स पहले वाले जो वो फटे हुए हैं तो वो नहीं मिले थे, इसलिए वो रिप्लेस नहीं करवाया, वो अभी वैसे ही चल रहा है। तो अगर मैंने वो कहीं रिप्लेस करवाया तो उसकी भी वीडियो बना के मैं फिर आप लोगों के साथ शेयर करूँगा।